संजीव पाठी सीईओ अटल इंक्यूबेशन सेंटर इंदौर, डॉक्टर उत्तम राव जगताप प्रेसिडेंट इंस्टीट्यूशंस इनोवेशन काउंसिल, मिस्टर सोमेश्वर जोशी कन्वेनर ऑफ द सेशन ऑन स्टेज। नाउ आई रिक्वेस्ट डिग्नेटरीज ऑन द डायस फॉर द वेलकम ऑफ आवर एमएनएम स्पीकर फॉर टुडेज सेशन डॉक्टर संजीव पाठी विद अ सेरेमनी। Now it's time to introduce the audience with today's expert speaker, Mr. Sanjeev Pathni. I therefore invite my co-host Sonal for the same. Please, Sonal. Thank you, Dipesha. I'm privileged to introduce our eminent speaker with our audience. Dr. Sanjeev Pathni is a serial entrepreneur who has raised many successful startups in India and United Kingdom. In some high and IT domains, he has an in-depth understanding of the complete startup ecosystem. He speaks on various industry forums and his opinion is well sought. He is involved with many upcoming startups and holding them, taking them to the path of success with his distinct wisdom and experience. He has done research and holds a PhD in e-learning, where he believes will bring about a full-scale disruption globally, removing all boundaries of geographical or supremacy. Associating with Prestige Inspire Foundation, he wishes to nurture valuable startups to become a global force. Please, sir. Good afternoon, all of you present here. Tanmay Mukherjee ji, thanks for a wonderful speech. I'm truly impressed by your capacities. And having known you from a proximity, मुझे मालूम नहीं था कि आप इतने अच्छे speaker भी हैं. But that's a kind of very high credential for you. I'm sure that we'll have more chances to interact and we'll take the best benefit of your such kind of latent skill. It's a pleasure to be here today to discuss the topic that holds immense promise for each one of you, and that is about innovation and the opportunities that it will bring. So, in my firm opinion, मैं समझता हूँ कि innovation कोई एक buzzword नहीं है कि जिसको लेकर एक driving force बन जाए, और you know, we talk about smartphones or renewable energy as a kind of landmarks on which the innovation is landing, or landmarks on which it is being driven to. लेकिन मैं समझता हूँ कि innovation और technology based innovation एक ऐसी चीज़ है जो हर व्यक्ति कर सकता, हर व्यक्ति के पास में ये सोचने का तरीका ज़रूर है या होना चाहिए. और क्यों नहीं, इसमें से आपके पास में या आपके एक एक के पास में भी वो इनोवेशन स्किल्स का एक जरूर एक्युमुलेशन होगा, ऐसा मैं समझता हूँ. सो एज स्टूडेंट्स, यू आर इन अ काइंड ऑफ वेरी यूनिक पोजीशन टुडे. यू आर एट द इंटरसेक्शन ऑफ नॉलेज एंड क्यूरोसिटी एंड अ पावरफुल कॉम्बिनेशन दैट कैन लीड टू रिमार्केबल डिस्कवरीज. अगर आप ये समझते हैं कि इनोवेशन करना हमारा काम नहीं है, ये इनोवेशन कोई और करेगा, हम उसका बेनिफिट बताएंगे, तो आप अपनी एक लैटेंट कैपेबिलिटी को पुश डाउन कर रहे हैं, क्योंकि ये इनोवेशन करने की कैपेसिटी हर व्यक्ति में होती है और उसका बेस्ट बेनिफिट लेना चाहिए. द वर्ल्ड टुडे इज मोर इंटरकनेक्टेड देन एवर, प्रोवाइडिंग अनप्रेसिडेंटेड एक्सेस टू इंफॉर्मेशन एंड द रिसोर्सेस. This means you can learn from the greatest minds like Tanmay ji here and collaborate with the peers globally and turn your ideas into reality more easily than in the history. मैं ये बात अक्सर कहता हूँ कि
इनोवेशंस के लिए, स्टार्टअप्स के लिए या कोई भी इन्वेंशन या डिस्कवरी करने के लिए हिस्ट्री में कई लोगों ने बड़ी मुश्किलों में जाकर करा, लेकिन आज उसे कर पाना बहुत आसानी से संभव है, बहुत सरलता से संभव है। जो आइडिया आपके दिमाग में है या आप ला सकते हैं उसको एक रियलिटी में कन्वर्ट कर देना अब मुश्किल नहीं रहा। ड्यूरिंग माय स्पीच आई विल आल्सो टॉक अबाउट व्हाट आर काइंड ऑफ वेरियस अपॉर्चुनिटीज इन केस ऑफ स्टार्टअप्स एंड हाउ विल इट बेनिफिट यू और हाउ यू कैन कन्वर्ट योर आइडिया इन टू काइंड ऑफ अ रियलिटी। So the innovation today does not require a laboratory or a hefty budget. You can do it at a kind of very meager cost, or as Tanmayji has put it, कि उन्हें कोई भी hardship के अंदर में उन्हें opportunity दिखती थी, तो वो opportunity को लेकर उन्होंने convert किया कोई सी भी मुश्किल को एक opportunity में, जो आगे चल के financial benefit भी दी और social benefit भी दिया। तो innovation का तरीका एक ये है कि उसे एक अपॉर्चुनिटी के रूप में देखा जाए जो हर एक व्यक्ति के लिए संभव है। सम ऑफ द मोस्ट ट्रांसफॉर्मेटिव इनोवेशंस हैव कम फ्रॉम पीपल हु डेयर टू थिंक डिफरेंटली, हु सॉ पॉसिबिलिटीज एंड वेयर अदर्स सॉ प्रॉब्लम्स लाइक तन्मयजी सेड। थिंक ऑफ इनोवेटर्स लाइक स्टीव जॉब्स और मेरी क्यूरी और एलन मस्क, दे वर वंस लाइक यू filled with curiosity and a drive to make a difference. Opportunity for innovations are everywhere, your classrooms, your communities, and even your daily routines, where the countless problems waiting for creative solutions, whether it's developing a new app or a new technology, starting a social initiative as we just saw, or finding a more sustainable way to live and potential to make an impact. चलिए हम थोड़ा सा स्टार्टअप की दुनिया को समझने की कोशिश करते हैं। आप लोगों ने सभी नए स्टार्टअप्स रेज हो रहे हैं इंडिया में, कई यूनिकॉर्न्स बन गए, उन सबका नाम तो सुना ही होगा। एनीवन कैन गिव काइंड ऑफ फ्यू नेम्स ऑन यूनिकॉर्न्स? यूनिकॉर्न्स क्या होता मालूम है, सुना है क्या? एनीवन कैन टेल मी unicorns in the parlance of startups? Anybody has got an idea? ठीक है, यूनिकॉर्न्स उस स्टार्टअप को कहते हैं जिसने एक पर्टिकुलर वॉल्यूम, जैसे $1 बिलियन का वॉल्यूम का बिजनेस कर लिया, उसको यूनिकॉर्न कहते हैं। कुछ साल पहले तक भारत में एक भी यूनिकॉर्न नहीं था, बल्कि एशिया में भी बहुत ही कम थे, कि जैसे चाइना में या मिडल ईस्ट में, यूएस में मैक्सिमम यूनिकॉर्न्स थे, क्योंकि यूएस या यूरोप एक तरह से बर्थ प्लेस रहा है स्टार्टअप्स के लिए। तो यूनिकॉर्न्स भारत में भी बनना चालू हुए, यूनिकॉर्न्स बने जैसे ओला इज़ अ यूनिकॉर्न। ओला ने अपना बिजनेस वॉल्यूम मोर देन $1 बिलियन कर लिया, तो उन्होंने एक स्पेशल स्टेटस मिल जाता है जिसको कहते हैं यूनिकॉर्न्स। एनी आइडिया कि भारत में कितने यूनिकॉर्न्स होंगे लास्ट 5 ईयर्स के अंदर में, कितने यूनिकॉर्न्स बने होंगे? एनी आइडिया, एनी वन एल्स व्हाट? एनी वन? यू सॉरी, ना ना ना। सो सॉरी वंस अगेन, 8? नो, भारत में अभी तक डिस्पाइट द कोविड अभी तक 100 से अधिक यूनिकॉर्न्स बने हैं, जो कि एक यूनिक अचीवमेंट है। और भारत
विश्व में तीसरे नंबर पर है नंबर ऑफ स्टार्टअप्स, नंबर ऑफ यूनिकॉर्न्स और स्टार्टअप का वॉल्यूम के बारे में। स्टार्टअप क्या होता है, किसी को एनीवन कैन गिव मी अ क्लू? एनीवन कैन गिव मी अ क्लू? बोलो भी, पार्टिसिपेट करना पड़ेगा, गलत भी हो सकता है, कोई बात नहीं। चलिए एक तरह से मैं ही बता देता हूँ। स्टार्टअप्स उसको कहते हैं कि जो एक एंटरप्राइज करते हैं या बिजनेस करते हैं जिसके अंदर में वो बिजनेस में ये क्षमता होनी चाहिए कि वो एक एक्सपोनेंशियली स्केलेबल बिजनेस हो। मतलब वो ऐसा नहीं हो कि एक के बाद में दो, दो के बाद में तीन, तीन के बाद में चार, ऐसा ग्रो हो वो बिजनेस, लेकिन वो एक्सपोनेंशियली ग्रो हो। एक का दो, दो का चार, चार का आठ, आठ का सोलह, ऐसा एक्सपैंड होना चाहिए वो बिजनेस। उसको, उस बिजनेस को कहते हैं स्टार्टअप बिजनेस, और जिसमें बहुत ही छोटे फाइनेंस को लेकर या इन्वेस्टमेंट कैपेबिलिटी को लेकर, कैपिटल को लेकर वो बिजनेस चालू किया जा सके, उसको कहते हैं स्टार्टअप। अब आपने शार्क टैंक में कई सारे स्टार्टअप देखे होंगे, शार्क टैंक सब मैंने कहा, यस गुड। सो शार्क टैंक के पे ये जो स्टार्टअप्स आते हैं वो इसी नेचर के हैं, जैसे बोट या शुगर, ये इस नेचर के स्टार्टअप्स हैं जिन्होंने गैराज में अपनी कंपनी को चालू करा और कुछ ही साल में इस लेवल पर लेकर चले गए, जैसे मीशो है जिन्होंने एक्सपैंड करा बिजनेस को कई हजार गुना, और वो भी बहुत ही थोड़े समय में, उसको कहते हैं स्टार्टअप। अब स्टार्टअप कर लेना, आप जब, आप लोग जब कॉलेज से बाहर निकलेंगे तो आपके पास में दो चॉइस है, या तो आपको एक जॉब करना है, आई मीन जब भी कॉलेज कंप्लीट हो जाए आपका एमबीए वगैरह जो भी करना हो, तब आपके पास दो चॉइस है कि या तो आपको एक जॉब करना हो तो कैंपस के थ्रू प्लेसमेंट हो जाएगा, राइट, या फिर आपके पास में ये अपॉर्चुनिटी है कि आप फादर का बिजनेस ज्वाइन कर लें, चाचा, काका, मामा जो भी हो, अंकल उनके बिजनेस को ज्वाइन कर लें, वहाँ जाकर काम करना चालू करो। ये दो मोटा ये दो ऑप्शन होते थे, लेकिन कुछ साल पहले से थर्ड ऑप्शन भी आया, इसको कहते हैं स्टार्टअप। अब स्टार्टअप लगाना इतना आसान हो गया और इतना प्रचलित हो गया कि ये कोई अब ऐसा ऑप्शन नहीं रहा कि जो बहुत ही निराला ऑप्शन है, जिसके बारे में अनसर्टेनिटी है या किसी को मालूम नहीं है। लेकिन स्टार्टअप लगाना हर किसी के बस की बात भी नहीं है। आप लोग जब कॉलेज से बाहर निकलेंगे तो मैं समझता हूँ कि मैक्सिमम लोग ये चाहेंगे, जैसा अभी अपने तन्मय जी के सेशन में देखा कि मैक्सिमम लोग ये चाहेंगे कि मुझे एक अच्छा जॉब मिल जाए, क्योंकि गलत भी नहीं, कोई इसमें बुराई नहीं, लेकिन कुछ लोग ये चाहेंगे कि उन्हें अपने फैमिली बिजनेस के व्यापार में जाना है। अभी तक आपके पास में ये ऑप्शन की जानकारी आपको नहीं है कि स्टार्टअप भी एक अच्छा बड़ा ऑप्शन है जिसके अंदर में फंडिंग आसानी से संभव है, एक्सपेंशन आसानी से संभव है, इसको लगाना बड़ी आसानी से संभव है, और मैं थोड़ी देर में आपको बताऊंगा कि किस तरह से होगा। तो आप थोड़ा ध्यान से सुने तो आपको मेरे ख्याल से आगे चल के बहुत इसका बेनिफिट मिल सकता है। लेकिन ये बात बिल्कुल पक्की है कि स्टार्टअप लगा लेना हर किसी के बस की बात नहीं है, और इसको लगाने के लिए सबसे पहले तो चाहिए जिगर। अगर हिम्मत है मेहनत करने की, बिना पैसे कुछ भी काम करने की तो थोड़े समय तक, या आप में ऐसा जिगर है, ऐसी हिम्मत है, तो आप स्टार्टअप लगाने की सोचना, और स्टार्टअप लगाकर आप कई गुना ज़्यादा एक्सपेंड कर सकते हो, इसके बारे में भी सोचना। अब मैं समझता हूँ कि आपके यहाँ पर वैसे जो भी प्लेसमेंट होता होगा एमबीए करने के बाद भी, तो क्या सैलरी पैकेज मिलता होगा, यानी सिर्फ मैं समझता हूँ 3 से लेके 5 लाख तक का पैकेज मिलेगा, ये एक मोटा मोटा बैंडविड्थ बता रहा हूँ मैं आपको। अब आप क्या समझते हैं कि स्टार्टअप लगाकर ये 3 लाख 5 लाख कमाने का कामकाज करना हो तो फिर स्टार्टअप लगाएं क्यों? आज जब हम लोग स्टार्टअप्स का वैल्यूएशन देखते हैं तो किसी का वैल्यूएशन आता है 500 करोड़, 1000 करोड़, 5000 करोड़, ये वैल्यूएशंस आते हैं। इसके ऊपर मैं अगेन फॉर एन एग्जाम्पल बोला, इनका मल्टी मिलियन डॉलर में वैल्यूएशन है।
अब ये चाहते हैं तो एक जॉब कर सकते थे आसानी से, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई बुराई भी नहीं, लेकिन इन्होंने ऐसा नहीं किया। इन्होंने स्टार्टअप लगाया और उस स्टार्टअप को आगे लेकर गए, क्योंकि इनमें हिम्मत थी, इनमें हिम्मत थी कि बिना ऐसे लॉस में जाकर भी काम करने के लिए, और ये चाहते थे कि मेरा जो एस्पिरेशन है, मेरा जो विजन है, उसको मैं आगे लेकर जाऊं और उसको एक इम्प्लीमेंटेशन करूं। लेकिन जैसे मैं बार बार बोल रहा हूं कि ये सबके बस की बात नहीं है। आप में से कितने लोग सोचते हैं कि ये आप स्टार्टअप लगाना चाहेंगे या एक ऐसा काम करेंगे जो आगे चल के एक बहुत बड़ा स्वरूप ले और बहुत ही थोड़े समय में, वर्सेस समबडी जो 3 लाख 5 लाख साल का जॉब करे फॉर 5 इयर्स 10 इयर्स और उसके बाद में जाके उसका सैलरी इंक्रीमेंट हो जाए, मे बी 10 लाख हो जाए, लेकिन ग्रेजुअली आप देखोगे कि वो जिस लेवल पर गया होगा उसमें से स्टार्टअप्स कहीं आगे निकल चुके होंगे, वो 1000 करोड़ में खेल रहे होंगे, और जो लोग जॉब करने निकलेंगे वो फिर भी ज़्यादा से ज़्यादा 10 लाख 15 लाख रुपये साल का ले पाएंगे। सो लेट मी स्टॉप देयर एंड आस्क यू कि आप में से कितने लोग हैं जो स्टार्टअप लगाना चाहेंगे अभी, और कितने लोग हैं जो जॉब करना चाहेंगे। लेट मी फर्स्ट आस्क कितने लोग स्टार्टअप लगाना चाहेंगे, और मैं बताऊंगा किस तरह से लगेगा। आई विल गाइड यू, आई विल हेल्प यू। तो नो कमिटमेंट नाउ, लेकिन हाथ उठाने में क्या बिगड़ता है। सो आई ऑनली सी फ्यू हैंड्स, वेरी गुड। तो मेरे ख्याल से 10 या 12 लोग हैं जो स्टार्टअप लगाना चाहेंगे। तो चलिए मैं एक छोटी स्टोरी आपको सुनाता हूँ, उस पर से आप समझिएगा कि आपको स्टार्टअप लगाना चाहिए या आप उसके काबिल है ही नहीं। मैं समझता हूँ कि काफ़ी लोग इस स्टार्टअप लगाने के काबिल हैं, उन्हें सोचना चाहिए इस बारे में, लेकिन आप स्वयं इसको एक तरह से एग्जामिन करें कि ये स्टार्टअप लगाने की कैपेबिलिटी, वो हिम्मत, वो जिगर, वो एक सर्वाइवल का इंस्टिंक्ट वो मुझ में है भी या नहीं है। सो द स्टोरी गोज लाइक दिस कि एक आदमी था, वो अचानक उसकी आँख खुलती है और वो देखता है कि मैं कोई डेजर्ट में, रेगिस्तान में, गर्म डेजर्ट में। ध्यान से सुनिए, इसमें क्वेश्चन है आखिरी में। वो डेजर्ट में सुबह आँख खुलती है उसकी, वो उठता और चलने लग जाता है, उसको डायरेक्शन समझ में नहीं आता किधर जाना चाहिए मुझे, क्योंकि वहाँ कोई लैंडमार्क नहीं होता डेजर्ट के अंदर में, तो चलते जाओ बस। अब दोपहर हो गई, उसका पानी भी खत्म हो गया, गर्मी तेज हो गई, अब उसको समझ में नहीं आ रहा कि मैं किधर जाऊँ, क्या करूँ। वो चलते जा रहा बस, अब उसको दोपहर के 3 करीब बज गए। अब वो उसका पानी खत्म हो गया, खाना खत्म हो गया, वो समझ रहा है कि प्यास के मारे में तो मर ही जाऊँगा, अब मेरा जीवन का अंत आ गया। अब उसको अचानक देखता है कि सामने से थोड़ी दूर पर कुछ ग्रीनरी जैसा दिखता है उसको। उसको लगता है कि हाँ तो ज़रूर कुछ है, कुछ लोग भी होंगे, हो सकता है, तो मैं पूरी हिम्मत बटोरूँ और वहाँ पर जाऊँगा। तो वो उस ग्रीनरी की तरफ निकल जाता है। बड़े मेहनत से वहाँ पहुँच कर वो देखता क्या है कि यहाँ पर है तो कोई नहीं, थोड़ा ग्रीनरी है, बैठने की जगह है, और वहाँ पर एक इंटरेस्टिंगली एक हैंडपम्प है। हैंडपम्प समझते हो, ऐसा जो चलाते हैं तो पानी आ जाता है उसको। अब वो हैंडपम्प ट्राई करता है पानी पीने के लिए, तो हैंडपम्प में से पानी नहीं आता। सो नाउ इज द क्वेश्चन, अब उसके पास में एक ऐसी बॉटल जैसी रखी रहती है जिसमें पानी भरा हुआ रहता है, सुनो ना, उसमें पानी भरा हुआ रहता है, और उस पर लिखा रहता है बॉटल पे, स्लिप पे, कि ये बॉटल का पानी यदि ये इस होल में डाल दोगे तो ये हैंडपम्प चालू हो जाएगा। मैं रिपीट करता हूँ कि ये बॉटल का पानी यदि हैंडपम्प में डाल दोगे तो ये हैंडपम्प चालू हो जाएगा। एक ही बॉटल पानी है, आप कोई आंसर करने की जरूरत नहीं इस क्वेश्चन का, लेकिन आप मुझे ये आंसर करिए, ये मन में ये सोचिए इसका आंसर, कि उसे ये पानी पी लेना चाहिए या वो हैंडपम्प में डाल देना चाहिए। नो आंसर इज करेक्ट, नो आंसर इज रॉन्ग। आपका आंसर आपके पास है। शैल आई रिपीट, उसे ये पानी पी लेना चाहिए ताकि उसे थोड़ा आगे चल के आगे चलने की हिम्मत मिल जाए,
और वो कुछ और आगे जाकर देख पाए कि मैं बच जाऊं, कभी हो सकता है चांस ले पाए, या उसे ये चांस लेना चाहिए कि मैं मर तो रही हूँ तो ये आखिरी बॉटल भी जो पानी की है ये डालकर हैंडपम्प में डाल दूँ तो हो सकता है ये हैंडपम्प चालू हो जाए, और उसे ये चांस लेना चाहिए कि उसने वो पानी मिल जाए खूब सारा, वो पानी पी ले, अपने आप को ठंडा कर ले और फिर सोचा आगे क्या करना है। तो हरेक का आंसर हरेक के पास में है, राइट? हैव यू थॉट अबाउट इट? गुड। तो जैसा मैंने बोला कि स्टार्टअप लगाना एक जिगर का काम है जिसमें कई सारे चांसेस लेने पड़ते हैं, कई कई बार मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, कई तरह से ह्यूमिलिएट होना पड़ता है, कई मुश्किलें आती है, लेकिन स्टार्टअप का फाउंडर तो वो है कि जो मुश्किलें आ जाए तो भी वो स्टार्टअप को ना छोड़े, उसे पकड़ के ही चले। तो जिन लोगों ने ये सोचा कि स्टार्टअप उसे उस आदमी को वो बॉटल का पानी पंप में डाल देना चाहिए और उसे ये चांस लेना चाहिए कि वो हैंडपम्प चालू हो जाए, मेरी ओपिनियन में दोज आर द पीपल, दोज आर द स्टूडेंट्स एंड इंडिविजुअल्स जिन्हें स्टार्टअप लगाने के बारे में सोचना चाहिए। सो ऐसा नहीं है कि स्टार्टअप लगाना ही एक ऑप्शन है, लेकिन एक स्टार्टअप लगाने के बारे में आपको सोचना, कम से कम सोचना चालू करना चाहिए कि ये स्टार्टअप लगता कैसे है, क्या करते हैं इसके अंदर में, क्या बेनिफिट है, गवर्नमेंट का क्या रोल है, इंटरनेशनल मार्केट क्या कहता है, किस तरह से इसको बढ़ाते हैं, किस तरह से इसको स्केल अप करते हैं। लेकिन तरह तरह के फंडिंग, तरह तरह के फैसिलिटीज होने के बाद भी सबसे इम्पोर्टेंट कामकाज जो है इसके अंदर में वो हिम्मत का ही है। चलो आपको एक दूसरी स्टोरी सुनाता हूँ। दो बॉक्सर है, एक है सुमो फाइटर, जानते हो क्या होता है सुमो? सुमो इज बिग जैपनीज फाइटर, वो 6.5-7 फुट का होगा और 250 किलो वजन का होगा और उसके नीचे जो भी आ जाए वो उसकी मौत निश्चित है। और एक फाइटर है छोटा सा वियतनामीज फाइटर जो कि छोटा सा है लेकिन एजाइल है और बहुत फुर्ती से मूव करता है। सवाल बहुत आसान है लेकिन जवाब इसका सोच समझ कर देना। दोनों की लड़ाई होती है रिंग के अंदर में। अब ऑब्वियस आंसर तो ये है कि लड़ाई में कौन जीतेगा? सुमो फाइटर, ऑब्वियस आंसर है। लेकिन मैंने कहा ना इसका दिस इज ट्रिक क्वेश्चन, आप सोच कर बताइए कि कौन जीतेगा दोनों में से, लाइट वेट हैवी वेट कौन, और क्यों भी तो बताओ। देखो इसका आंसर ऑब्वियस नहीं है, मैं पहले से ही बोल रहा हूँ, है ना? तो इसका अगर लॉजिक लगाना है तो इसमें लॉजिक लगाकर बताना है कि ये फाइटर जीतेगा और इसलिए। देखो हम बात कर रहे थे हिम्मत की, तो आप इसी से रिलेट कर सकते हैं कि हिम्मत का इसके अंदर कुछ ना कुछ रोल है, राइट? अगर वो छोटा फाइटर ये सोच ले कि मैं मर जाऊंगा लेकिन आज इस रिंग से जिंदा बाहर नहीं जाऊंगा जब तक मैं इस बड़े वाले फाइटर को हरा नहीं देता, कि मैं मर जाऊंगा लेकिन इसको आज छोड़ूंगा नहीं, अगर वो डिटरमिन कर लेता है कि चाहे कुछ भी हो जाए मुझे ये फाइट जीतनी ही है, तो वो जीतेगा ही, क्योंकि उसने ये ऑप्शन ही नहीं रखा कि इसमें हार भी सकते हैं, उसने सिर्फ ये ऑप्शन रखा कि जीत सकते हैं। तो हिम्मत का इसके अंदर में बड़ा रोल है। लास्ट ईयर जब वर्ल्ड कप चल रहा था तो अफगानिस्तान की टीम ने ऑस्ट्रेलिया की टीम को लगभग हरा दिया था, सबको याद है, और वो कई सारे चैंपियन टीम को हराकर ऑस्ट्रेलिया से आखिरी में हारे थे। आप सोच के बताओ ये कैसे संभव है, कितनी बढ़िया बढ़िया टॉप क्लास टीम
कि उनके एक प्लेयर का स्पॉन्सरशिप वो पूरी टीम के बराबर के स्पॉन्सरशिप के बराबर, तो कैसे संभव है? क्योंकि अफगानिस्तान की टीम ने ये समझ लिया कि हम तो जो है हारे हुए तो पहले से ही थे, लेकिन आप जीत के दिखाएंगे, और जीत कर दिखा दिया उन्होंने। और आखिरी में वो मैक्सवेल चल गया बस, बाकी वो तो ऑस्ट्रेलिया से भी जीत चुके थे। तो स्टार्टअप की दुनिया इसी तरह की दुनिया है जिसके अंदर में हिम्मत का, जिगर का, अपने कॉन्फिडेंस का, अपने फ्यूचर का, अपने बिलीफ सिस्टम का बहुत बड़ा रोल है। मैं चाहता हूँ कि आप लोग जो आप सोच रहे हैं स्वयं के बारे में, कम से कम एक बार अपने आप को ज़रूर सोचें कि मुझे एक स्टार्टअप लगाना है, मुझे इनोवेशन करना है, मुझे आगे बढ़ना है। मैं समझता हूँ कि ये एक ऑप्शन इस तरह से आज अवेलेबल है जो पहले कभी था ही नहीं, और इस तरह से आप अपने फ्यूचर को इतना स्ट्रांग बना पाएंगे कि जो ऑप्शन किसी ने नहीं सोचा, आपके क्लासमेट ने नहीं सोचा, आपके फ्रेंड्स ने नहीं सोचा, वो ऑप्शन आप आजमा कर आगे बढ़कर दिखा सकते हैं। थोड़े समय में मैं ये बताना चाहता हूँ आपको कि किस तरह की फैसिलिटीज अवेलेबल है स्टार्टअप्स के लिए, इनोवेशन करने के लिए। आपको जानकर खुशी होगी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपनी पूरी एक इनोवेशन पॉलिसी बनाई हुई है कि जिसके अंदर में ये बताते हैं कि इनोवेशन कैसे किया जाए, क्या इनोवेशन कहलाएगा, और उसके लिए क्या फैसिलिटीज़, क्या रिवॉर्ड्स उसके लिए दिए जाएंगे। ये इनोवेशन पॉलिसी सेंट्रल गवर्नमेंट की है और इसे कई स्टेट इसे अपना चुके हैं। सिमिलरली स्टार्टअप्स को आगे बढ़ाने का कामकाज सेंट्रल गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा करा हुआ है। नीति आयोग जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक थिंक टैंक है, नीति आयोग का एक कामकाज है क्योंकि वो एक तरह से नीति आयोग इज इनोवेशन ऑफिस ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। जब भी कोई इनोवेशन करना होता है भारत में तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया सारा कामकाज देती है नीति आयोग को, नीति आयोग वो कामकाज देते हैं इनोवेशन काउंसिल को, अटल इनोवेशन काउंसिल। नाउ द होल थिंग इज कि यदि आप स्टार्टअप लगाते हैं तो नंबर एक आपको इंक्यूबेशन सेंटर, जैसे हमारा इंक्यूबेशन सेंटर है अटल इंक्यूबेशन सेंटर प्रेस्टीज में, उसमें आपको स्पेस फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाएगी, मेंटरिंग फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाएगी। आपको लोगों से इंटरेक्ट करना है, बात करनी है, स्पीचेस सुनना है, काम करना है, वो सारा फ्री में दिया जाएगा। फंडिंग पहले थोड़े समय पहले तक हम लोग सुनते थे कि फंडिंग लेना बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, कि बैंक से फंडिंग लेना मतलब पहले तो बैंक मैनेजर को खुश करो मतलब उनको कुछ लेन देन करते रहो उनसे, और फिर वो फंडिंग देंगे आपको मतलब लोन के रूप में, जो भी आपको कभी ना कभी जाकर वापस करनी है विद इंटरेस्ट। फंडिंग का स्वरूप पूरा बदल गया है, फंडिंग आप होती है ग्रांट्स के रूप में भी, सो देयर इज अ लोन, देयर इज एन इक्विटी एंड देयर इज अ ग्रांट। ग्रांट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया देती है, जो आपको सिर्फ लेना है उसे वापस नहीं करना है और कोई गारंटी कामकाज भी नहीं करना है, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जेनरसली ग्रांट दे रही है 5 लाख, 10 लाख, 20 लाख, 30 लाख, 50 लाख, 1 करोड़, 2 करोड़ तक, कि जिसे आपको वापस नहीं करना है और वो स्टार्टअप लगाकर आप आगे बढ़ सकते हैं। ये फंडिंग जो कुछ समय पहले तक ही, मैं समझता हूँ कि आज से करीब 5 साल पहले तक ही फंडिंग बड़ी मुश्किल थी, आज बहुत ही आसानी से संभव है। हम हमारे सेंटर में स्टार्टअप्स को फंडिंग करते हैं जो हमने करी हुई है, अप टू लेवल ऑफ 30 लाख हमने फंडिंग करी है। अब टोटल फंडिंग हम लोगों ने अभी कर दी है करीब 2.5 करोड़ रुपए की, और भी दूसरी जगहों से फंडिंग हुई है, सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क्स ऑफ इंडिया, बायोटेक डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी, डिपार्टमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स, डिपार्टमेंट ऑफ इनोवेशंस, ये सारी ऑर्गेनाइजेशंस जेनरसली फंडिंग दे रही है फॉर नॉट फॉर इक्विटी, नॉट फॉर रिटर्निंग एज अ पार्ट ऑफ लोन, बट एज अ पार्ट ऑफ ग्रांट ओनली। ग्रांट ऐसी चीज़ है कि जो आपको वापस नहीं करना है। तो यदि आप स्टार्टअप लगाने का सोचते भी हैं, सिर्फ आइडिया के ऊपर में आपको 5 लाख रुपए की फंडिंग आसानी से संभव है। आप सोच कर देखिए कि ये मुझे
यदि स्टार्टअप लगाना है और मेरे पास में एक अच्छा आइडिया है, तो आप आइडिया के ऊपर में यदि डिस्कस करना चाहते हैं तो मोस्ट वेलकम, आप आइए, हम आपसे डिस्कस भी करेंगे। लेकिन आपका यदि आइडिया अच्छा है तो उसे आसानी से फंडिंग भी मिलेगी, सपोर्ट भी मिलेगा, गाइडेंस भी मिलेगी, उसे इंटरनेशनल एक्सपोजर भी मिलेगा। ये सिनेरियो जो मैं बता रहा हूँ, ये कोई मेरा विजन या इमेजिनेशन नहीं है, ये हम लोग रेगुलरली कर रहे हैं। और कहाँ कर रहे हैं? इंदौर में ही। तो यदि आपके मन में ऐसी कोई बात है कि मुझे स्टार्टअप लगाना है या मुझे एक अच्छा आइडिया है मेरे पास में, उसके ऊपर मुझको डिस्कशन करना है, तो यू आर मोस्ट वेलकम, आप आए एक बार बात करें। आप स्वयं देखेंगे कि ये कितना बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट होगा। दूसरी बात, आप सोच कर देखिए कि आपको ऐसा लगता होगा कि अभी हम बहुत छोटे हैं, अभी तो क्या करना है, अभी तो थोड़ा मस्ती मारेंगे, हम कॉलेज लाइफ देखेंगे, उसके बाद कुछ सोचेंगे आगे करने का। लेट मी गिव यू सरप्राइजेस। सरप्राइज ये है कि चलिए, आप मेरे ख्याल से BBA की बैच है, राइट? आपको जानकर खुशी होगी कि हमारे स्टार्टअप सेंटर में 3 लोग ऐसे हैं जिन्होंने BBA करने के दौरान अपना स्टार्टअप लगाया, सक्सेसफुल है और उन्होंने फंडिंग भी ली है और अब वो एक्सपैंड कर रहे हैं। सो देयर इज अ गाय कॉल्ड नमन। नमन ने अपना स्टार्टअप लगाया और नाइस गाय, आई मीन आप लोगों की एज का होगा या थोड़ा सा बड़ा होगा, 1-2 साल। नमन ने अपना स्टार्टअप लगाया और मैंने उससे एक दिन पूछ लिया कि नमन कैसा चल रहा है स्टार्टअप तुम्हारा? बोले सर बहुत बढ़िया चल रहा है। अच्छा अच्छा, तुम्हारा रेवेन्यू कितना हो गया, मतलब इनकम कितनी आने चालू हो गई? बोले सर करीब 2.5 लाख रुपये महीने का रेवेन्यू आ जाता है। वेरी गुड भाई, 2.5 लाख रुपये महीना, मतलब तो बहुत अच्छी बात है। वो बोले हाँ सर बहुत अच्छा है। अरे अच्छा, मार्जिन कितना है इसमें? बोले सर 70% मार्जिन ही है। मतलब वो BBA का बच्चा 2 लाख रुपये महीने का, 24 लाख रुपये साल का कमा रहा है। आप में से कितने लोग हैं जो इस बारे में सोचते हैं कि मैं इस एज में अभी मुझे काम क्या कर रहा है, सोचना क्या है, अब तो बाद में देखेंगे, इन वस्ती मारो, इधर चिल आउट करो। लेकिन आपके सामने मैं मिलवा सकता हूँ उन व्यक्ति से कि जो जिन्होंने आपकी एज में ही स्टार्टअप लगाया और लगाकर उसे पर्पसफुल कामकाज किया, बेनिफिशियल कामकाज किया और अच्छे रेवेन्यू के साथ में, वो भी आप मस्ती मार रहा है, क्यों नहीं करेगा? तो मैं आपको इंस्पायर करना चाहता हूँ, ये बताना चाहता हूँ कि आपकी एज कोई ऐसी नहीं है कि जो आप सोचो कि हम तो अभी बच्चे हैं, अभी क्या करना है। लेकिन आप सोचना चालू करें, सोचने के लिए कोई किसी में रुकावट नहीं है। सिर्फ ये सोच कर देखेंगे मुझे स्टार्टअप लगाना है, कल से ही या आज से ही थोड़ा थोड़ा स्टार्टअप के बारे में पढ़ना चालू करें, नए आइडियाज जनरेट करने के बारे में सोचें, तो आपको ये लगेगा कि ये करना मेरे लिए भी संभव है। मैं कोई ऐसा नहीं है कि मैं कोई अफ्रीका से आया हुआ हूँ, मैं कोई अलग व्यक्ति हूँ, मैं भी वही हूँ जो दूसरे लोग हैं। और ये कामकाज स्टार्टअप का जो है, ये मेरे लिए लगाना भी संभव है। ऐसी कोई चीज़ नहीं है कि ये उसको लगाने के लिए कोई बहुत बड़ा दिमाग चाहिए या बहुत बड़ा एक एक्सपीरियंस चाहिए पीछे में। सो आई लाइक टू इनवाइट ईच वन ऑफ यू टू AIC प्रेस्टीज इंस्पायर फाउंडेशन, विच इज़ आवर इंक्यूबेशन सेंटर फंडेड बाय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, नीति आयोग, जहाँ पर मैं हम लोग करीब 55 स्टार्टअप्स हैं हमारे पास में जो एक अच्छा काम कर रहे हैं। मैं एक को और एग्जाम्पल देता हूँ, आप समझेंगे कि आपकी ही एज के, आपकी ही कैटेगरी के लोग किस तरह से एक अलग तरह से सोच कर आगे बढ़ रहे हैं। और आपके लिए चैलेंज है कि आप क्यों पीछे रह जाए, आप क्यों आगे नहीं बढ़ेंगे। एक दूसरा स्टार्टअप है, एक लड़की जिसने अपने एक फ्रेंड के साथ में एक स्टार्टअप चालू करा, वो हेल्थ केयर में। तो वो कोविड के दौरान वो लोग आए, मुझसे मिले थे और उन्होंने बोला कि हमारे ये आइडिया है, हमें हेल्थ केयर के अंदर में एक स्टार्टअप लगाना है। तो मैंने उनसे उनका आइडिया को समझकर कन्वर्ट करा धीरे धीरे धीरे, और क्योंकि वो काफ़ी फैला हुआ था, तो बहुत उनका वेग आइडिया था, उन्होंने कन्वर्ट करा और कन्वर्ट करके उन्होंने एक हेल्थ केयर की डिवाइस बनाई, ऐसी छोटी सी, जिसके अंदर में आप अपना फिंगर रखेंगे ऐसा,
तो वो आपके बॉडी के सारे पैरामीटर्स बता देगा, लाइक ब्लड प्रेशर, लाइक शुगर, टेम्परेचर, पल्स, और भी 5-7 चीज़ें वो तुरंत बता देगा। वो डिवाइस उन्होंने ऐसी प्रेस्टीज में रहते हुए ही लैब के अंदर में 3D प्रिंटिंग के द्वारा बनाया और सक्सेसफुली उसको लॉन्च किया। लॉन्च करने के बाद में आज उनके पास में करीब 25 एम्प्लॉई हैं। उन्होंने अपना ऑफिस विशाखापट्टनम में, दिल्ली में, बैंगलोर में खोला और सक्सेसफुली इसको ऑपरेट कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि एज ग्रुप में वो जब उन्होंने आए थे चालू करा था तो ज़्यादा में ज़्यादा हो गया आपसे 1-2 साल बड़े, बस इससे ज़्यादा नहीं। लेकिन उन्होंने ये चैलेंज लिया कि हम कुछ नया करना चाहते हैं, हमें जॉब नहीं करना, हमें वो प्लेसमेंट का काम नहीं करना, हम कुछ अच्छा बड़ा करना चाहते हैं। तो उन्होंने बाद में जाकर फंडिंग ली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से करीब 1 करोड़ रुपए की और अब वो मार्केट से फंडिंग उठा रहे हैं करीब 50 करोड़ रुपए की। आप सोच के देखिए कि आपकी एज ग्रुप के बच्चे जब 50 करोड़ रुपए की फंडिंग उठाते हैं मार्केट से तो आप क्यों नहीं कर सकते? ईच वन ऑफ यू, यू हैव द सेम ब्रेन, यू हैव द सेम टाइप ऑफ माइंड, यू लिव इन द सेम सिटी, यू आर फ्रॉम द सेम बैकग्राउंड, यू आर फ्रॉम द सेम ब्रिंगिंग अप, तो आप लोग क्यों नहीं कर सकते? आप सोच के देखिए इस बारे में। मेरा आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आप सोचना चालू करें कि हमें स्टार्टअप लगाना है, हमें स्टार्टअप के बारे में समझना है, हमें इनोवेशंस के बारे में समझना है। तो मैं समझता हूँ कि आप थोड़ी समय में पाएंगे कि आपका एक फोकस एरिया अलग बन गया है। अब आप न्यूज़पेपर देखेंगे या न्यूज़पेपर ना भी देखते हो तो इंटरनेट के ऊपर हम ब्राउजिंग करेंगे तो आप स्टार्टअप्स के बारे में देखें, सोचें, समझें कि ये किस स्टार्टअप में कितने की फंडिंग हुई, ये स्टार्टअप क्या कामकाज कर रहा है, या ये स्टार्टअप ने अपना बिजनेस सेल करा या अपना बिजनेस मर्ज करा तो उसने कितने करोड़ में करा, ये सब बातें पर आपका जब ध्यान जाना चालू हो जाएगा तो मैं समझता हूँ कि वो आपके लिए एक टर्निंग पॉइंट सिद्ध होगा लाइफ के लिए कि जिसमें आप एक प्लेसमेंट सेंट्रिक विचारधारा से निकलकर एक एंटरप्रेन्योरशिप, एक स्टार्टअप या इनोवेशन के रास्ते जा रहे हैं, जो मैं समझता हूँ कि एक आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए, आपके फ्रेंड्स के लिए एक टर्निंग पॉइंट होगा कि जिसको आप बोल पाएँ कि आई एम नॉट गोइंग फॉर दिस प्लेसमेंट, आई एम नॉट गोइंग फॉर माय फैमिली बिजनेस, आई एम गोइंग फॉर माय ओन बिजनेस एंड दिस इज गोइंग टू बी अ स्टार्टअप। मैं आपको अश्योर करता हूँ, आपको प्रॉमिस करता हूँ कि जब भी आपके पास एक आइडिया आएगा या आप डिटरमिन कर लेंगे कि मुझे एक स्टार्टअप के बारे में बात करनी है आगे, आई विल बी विथ यू एंड आई विल मेक श्योर दैट योर आइडिया गेट्स कन्वर्टेड इनटू अ रियलिटी एज सून एज पॉसिबल। अब आप सोच के देखिए कि अगर आपके पास में वो जिगर है, वो हिम्मत है, वो कैपेबिलिटी है तो आप क्यों नहीं करेंगे? नाउ कैन आई सी द रेज ऑफ हैंड्स, हाउ मेनी स्टूडेंट्स वुड लाइक टू रेज अ स्टार्टअप? ओके, मेनी मोर, गुड। वेल, आपके पास में जो कोई क्वेश्चन हो तो आप अभी भी पूछ सकते हैं या बाद में पूछ सकते हैं मुझसे। एनीवन हैज अ क्वेश्चन? कोई प्रश्न है आपके पास? वेल, अच्छा, थैंक यू वेरी मच। आप अपने बारे में जरूर सोचें, स्टार्टअप के बारे में जरूर सोचें और जब भी आप मिलना चाहें तो मैं मेरा नंबर आपके टीचर्स को दे दूंगा, आप या तो मुझे व्हाट्सएप कर दें या ईमेल कर दें, आई बी हैप्पी टू हेल्प यू। थैंक यू वेरी मच। Before we conclude, let us extend our heartfelt gratitude to all who made this event a grand success. I would like to invite Mr. Someshwar Joshi sir to deliver vote of thanks. After vote of thanks, the certificates will be distributed. So I request you all to be seated.
before vote of thanks, there is an important announcement that you are waiting for especially. So to get the certificate, it is very important to fill the feedback form first, and after getting certificate, you will get the refreshment. So this is the last event. We also need to thanks our speakers and the organizer. So please listen vote of thanks. After that, you need to fill the Google feedback form. QR code will be circulated soon with you. So just please fill that form, and after that you will get the certificate, and we will move to for the refreshment. Now, it's my privilege to present vote of thanks in this impact lecture organized by Institution Innovation Council, sponsored by Ministry of Education, New Delhi. I, Someshwar Joshi, on behalf of Sri Vaishno Institute of Management and Science Fraternity, I extend my most heartfelt gratitude and sincere thanks to our session first resource person, Mr. Tanmay Mukherjee, CEO of Zeta Innovation Lab Indore, for taking time out of his busy schedule and accepting invitation to grace the occasion by their wisdom of knowledge and experience on the topic entrepreneurship. We also thankful to our second session resource person, Dr. Sanjeev Patni, CEO Atal Incubation Center Indore, for sparing his valuable time with us to ignite budding entrepreneurs to make their career bright by innovative startup and becoming successful entrepreneurs. We would like to give special thanks to management of the institute for giving permission to organize such a wonderful event. We would like to give sincere thanks to our respected Dr. George Thomas, Director of the Institute, for their continuous motivation and guidance to organize such a great event. Thank you, sir. A big thank you to our HODs, Dr. Shama Betankar, Head Department of Computer Science, Dr. Deepa Gadiyal, Head Department of Management, UG, and Dr. Pragya Sharma, Head Department of Management, PG, for their micromanagement support and coordination. A special thanks to our ISC President, Dr. Uttam Rao Jagtap, for their guidance, coordination and support to make this event a grand success. Thank you, madam. Thank you, sir. I also extend our thanks to our anchor, technical team, press media team for smooth conduction and coverage of the session. We are also thankful to all course coordinators, professors, faculty members, and most importantly, my ISC team and my dear student who made their patient listening, which made this event a grand success. Once again, thank you very much for being a part of this journey. All the best. Thank you so much. Join. So on the screen, to facilitate the QR code, we are sharing the QR code on the screen. Please wait. You will also get the QR code, and that QR code is also available on the screen also. Thank you so much.